जमुई झंडा डांस एकेडमी के अंदर है और ये यहाँ पे एक कीबोर्ड ऑनलाइन किया गया था और अभी हम इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और आप लोग को दिखाते हैं कि कैसा प्रोडक्ट है इसमें। हाँ, थोड़ा सा हार्ड है दोस्तों। देखिए ये ऐसा है और ये इसका प्राइस जो है 2000 के आसपास में रहता है, लेकिन कुछ ऑफर के कारण जो है 600 रुपये में हमें, नहीं 900 रुपये मिला ना भाई, 900 रुपये में मिला। और अभी यहाँ से जो है इसको हमें कुछ है दोस्तों, यहाँ से हमको चाबी अगर हो जाएगा तो दे दो। ये हमारा ओपन हो चुका है, इस तरह से जो है ओपन करते हैं यहाँ से। देखिए दोस्तों, इसको देखिए यहाँ पे जो है KM 540 लिखा हुआ है, इसका KM 540। और ये दोस्तों ये इस टाइप से मैंने उल्टा इसको रख दिया, इस टाइप से रहता है दोस्तों। देखिए ये KM 540 और इसको ओपन करते हैं और बाकी इधर दिखाते हैं आपको दोस्तों। देखिए इस साइड से थोड़ा सा इधर से दिखाइएगा और ये में आप देख सकते हैं कि किस टाइप से काम करना है, आपको इसमें पढ़ सकते हैं। हालांकि इसको मैं साइड करता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ कैसा है कीबोर्ड ही बोले। और देखिए ये हमारा इस टाइप से निकला है और इसमें शायद तक लाइटिंग वुटिंग भी जलेगा तो काफ़ी अच्छा है। और ये हमें जो है एक माउस मिला हुआ है, जो कि माउस तार इसमें कनेक्ट है, ये तार ऐसे तार कनेक्ट है और इसे जो है हम सिस्टम में कहीं पे लगाते हैं और आप लोग को दिखाते हैं ये कैसा वर्क करता है, इसमें लाइटिंग कैसा लगता है। अगर लाइटिंग आपको पसंद आए और कीबोर्ड आपको पसंद आए तो मैं लिंक भी डाल दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, चाहे तो आप परचेज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा है, देख सकते हैं लुक जो है बिल्कुल शानदार लग रहा है। और हमारे सामने मैं आप लोग को इस साइड दिखाता हूँ, थोड़ा सा इधर दिखाइएगा। देखिए यहाँ पे ऑलरेडी है, इस साइड भी सिस्टम आपको दिख रहा है, आगे के साइड भी सिस्टम दिख रहा है, तो पहले से लगा हुआ। लेकिन हम इसको जो है यहाँ से हम लगाने का प्रयास करेंगे और आप लोग को दिखाएंगे कि किस टाइप से वर्क करता है। दोस्तों अब जो है हम इसको यहाँ पे सेट कर दिए हैं, रख दिए हैं और इसको यहाँ पे हम लगाते हैं और देखते हैं कैसा लाइटिंग यहाँ पे इसमें जो है जलता है। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, ये लाइटिंग भी जिसका काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे हरा है, रेड है, ब्लू टाइप से। और इसको जो यहाँ पे सेट करते हैं, बाकी इससे कुछ कीवर्ड अगर हम ये यहाँ पे इसको लगाते हैं, ये साइड करते हैं, ये कनेक्ट है, इसमें वायर वाला है, तो इसको हम कनेक्ट यहाँ पे करते हैं, इस तरीके से लगेगा। दोस्तों देखिए इसका भी लाइटिंग जो है काफ़ी अच्छा लग रहा है और काफ़ी एक तरीके से हैंड में जो है ये फील जो है काफ़ी अच्छा अभी हमें लग रहा है। बाकी इसको यूज करने के बाद थोड़ा सा हम देखते हैं, कुछ इसमें देखते हैं कि कुछ काम करते हैं। इसको कट करते हैं और क्रोम में जाते हैं और कुछ खोल के देखते हैं। जैसे यूट्यूब हम खोलते हैं और यूट्यूब में जाते हैं, जैसा कि देख सकते हैं अच्छा काम अच्छा कर रहा है। जैसा कि आप देख सकते हो काफ़ी ये हाथ में जो पढ़ने में काफ़ी अच्छा फील हो रहा है। और ये हमारे जो है झनकार डांस एकेडमी के अंदर ही जो है म्यूजिक कंपनी का ओपनिंग हुआ था, जो कि देख सकते हैं होप म्यूजिक वर्ल्ड। और ये म्यूजिक कंपनी बनेगा और काफ़ी सारा इस पर जो है प्रोजेक्ट आएगा, डांसिंग के लिए जो है काफ़ी सारा प्रोजेक्ट आएगा। तो आप लोग जो है इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी ये जो है काफ़ी अच्छा लग रहा है और इसमें जो भी आप प्रेस कर सकते हैं कुछ भी चीज़ें, चाहे तो मैं कहीं पे टाइपिंग करता हूँ, इसका मैं कुछ खोल देता हूँ, इसके डिस्क्रिप्शन में कुछ लिख के देखता हूँ कैसा काम कर रहा है। इधर नीचे करता हूँ HOP, काम भी ठीक ठाक कर रहा है, अच्छा लग रहा है ये, मतलब कुछ अच्छा देखिए अच्छा है। बाकी मेरा तो हाथ नहीं बैठा हुआ है और इसको हम जो है अभी कैंसिल कर देते हैं, जो भी चीज़ मैंने इसमें डाला है। और काफ़ी अच्छा है, चाहे तो आप इसे परचेज कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, अच्छा लगे तो परचेज करना। दोनों साथ में आया है और इसका जो है अभी बजट हमें जो है पड़ा 900 रुपया। आप अगर ऑफर नहीं रहेगा तो आपको ज़्यादा महंगा भी पड़ सकता है। अभी फिलहाल जो है 1500 रुपये दिखा रहा है, चाहे तो आप देख सकते हैं, चेकआउट कीजिए और देखिए, इंटरेस्टेड हैं तो आप परचेज कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।